क्या नाम है आपका? प्रकाश। क्या तकलीफ है आपको? ये बैक पेन है और नमनेस आता है उसमें पैर में। ये थोड़ी-सी आपकी ऐसी बॉडी झुकी है, उसके कारण वो नमनेस आ रहा है। कहाँ तक बजा? पूरा बज गया। कमर तक बजा? ये रुक के चल के देखिए कैसा है। यहाँ पे भी और यहाँ पे बैक पे भी। नीचे झुक के देखिए ज़रा। नीचे हुआ है? हम्म। ओके। ओके। अभी कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया लगा सर, बैक पेन जो था वो भी कम हो गया और इधर बैक में भी था, वो पुल था वो भी ठीक हो गया और पैरों का भी चलना वगैरह सब ओके हो गया है। नमनेस कम है? नमनेस पूरा ठीक हो गया।